Dear students, welcome back. Another new day in our life. Let us begin the day with asking the blessings from the Almighty. Always and every time we believe the presence of God everywhere. Let us believe the presence. He is always with us. So today, now, second lecture of the same chapter, chapter 6, fire and square roots. And we have already completed the first lecture with the square and the square. I have told you to learn the table 1 up to 50, 1 up to 30 and 35, 40, 45, 50. Okay, I think you have already memorized the square and the square root. Both tables are there. Okay, the square of 10, 100, the square root of 100, 10. So the same way. Every number 1 up to 50 minimum. Okay. Which is up to you. You can learn more big numbers, no problem. Okay. Now today, another important one. 1, 2, 3, 4 different problems. You can see page number 101. All these examples are given, and four different categories of questions. First one is how to find out the square root of 6,400. Even bigger numbers, 6,400. 6,400. How to find out the square root by prime factorization method. Prime factorizing. So dividing with the prime number. First one 2. Then if it is not possible, then try with the 3. Then it is not possible, then try with the 5. Again, if not possible, then again try with the 7. The same way. So prime factorization method. The first number is, what is that? 6,400. So 6,400 is very simple. So remove this. 64. So 64 the age. Okay, then here how many zeros are there? 2 zeros. Square mein 2 zeros hai, so square root mein kitna hoga? 80. We can find out easily. 80 is the answer. Okay, 6400, very simple. 6400, 2 zeros are there. Ab isko door rakh dijiye, ab kitna number kitna hai? 64. Aur 64 ka square root aapko maloom hai? 64, the square root of 64, 8. And two zeros are there. अगर square में two zero है, तो square root में एक zero होगा. तो eight or zero that is 80. Okay. That's the simplest way. Okay. If it is not possible, can do by prime factorization method. So this is the method. ये beautiful table. देखिए इसे आपको कैसे बनाना है. जैसे सामने जो board में बनाया है. So beautifully, एक स्ट्राइट लाइन होना चाहिए, ये सब स्ट्राइट होना चाहिए. 6,400. लास्ट नंबर इज जीरो, सो इट इज डिविजिबल बाय 2. 2 3 4 6, 2 2 4 4, देन 0 0. देन अगेन डिवाइड बाय 2 इज पॉसिबल. देन 3, 2 1s आर 2, 1 इज रिमेंडर, सो 12, 2 8, 2 6 आर 12, देन 0 0. अगेन 1600 डिवाइड बाय 2 इज पॉसिबल. So, 1 से नहीं होगा, तो 16, 2 8s are 16, then 2 0, 800, 800 divided by 2, 400, 400 divided by 2, 200, 200 divided by 2, 100, 100 divided by 2, 50, 50 divided by 2, 25, now look at here, 25 is not divisible by 2, 25 is not divisible by 2, so you can divide by 5, 5 is 25, 5 is 1, okay, complete. Now, write the factors here. 6,400. How many is it? 2s are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 2 into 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 ये 2 into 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 2
है, ये दो बनाया है, दोनों में एक निकाला टू, ये दोनों जोड़ी में से एक निकाल दिया, ये दोनों पैर में से एक निकाल दिया, ये दोनों पैर में से एक निकाल दिया, जो फाइव का जो पैर था इसमें से एक निकाल दिया। सो नाउ मल्टीप्लाई टू टू सर फोर, फोर टू सर एट, एट फाइव सर एट, टू सर सिक्सटीन,
80 is the answer. So this is the method to finding out the square root of a number. See, this all example जो भी सर बोर्ड में कर रहे हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में आ सकता है, ठीक है। जो बोर्ड में, जो क्लास में, लेक्चर में जो आपको करा रहे हैं, ये सब आपको ध्यान रखना है। ये सब एग्जाम भी देखो, 5, 4, 5, 6 and 7 are going to this thing. So these all are very important for the examination. Okay, so do it 2-3 times. Solve the examples. That is very important. Okay, now second one is example 5. Is आपको पूछ रहे हैं 90 is a perfect square. बोल रहे 90 perfect square है क्या? नहीं, ये कैसे चेक करेगा? चलो अब इसको डिवाइड करते हैं, 90 से 2 से होगा 45, तो 45 आ गया, 5 लास्ट में आ गया, तो 2 से नहीं होगा, तो ये 3 से डिवाइड करते हैं, 3 15 सा 45, अगेन 5 आ गया, 3 से करो 35 सा 15, 5 5 सा 5, नाउ 90 इक्वल टू 5, 2 इनटू 3 इनटू 3 इनटू 5, 2 इनटू 3 इनटू 3 इनटू 5, देखिए इसमें 3 और 3 ये दोनों जोड़ी बन गया है, दो बार देखिए, अभी इसमें पहले वाला 2 है, ये अकेला रह गया है, और ये 5 भी अकेला है, उसका ऊपर बहुत दुख हो रहा है, ठीक है। और ये दोनों जोड़ी बन गया, ओके, ये लीव लीव, अब इसमें ट्राई करते हैं 2 और 5, इसमें डू नॉट अपीयर इन पेयर, सो देयरफॉर 90 इज नॉट ए परफेक्ट स्क्वायर, अगर जोड़ी पेयर में नहीं आया फैक्टर्स, तो ये नंबर परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। कोई भी नंबर को आप प्राइम फैक्टराइजेशन कर रहे हैं, इसमें फैक्टर्स पेयर में होना चाहिए, द फैक्टर्स अपीयर इन पेयर्स, पेयर जोड़ी जोड़ी होना चाहिए। यहाँ ने देखा 2 से किया 45, 2 से नहीं होगा, 3 से किया 15 भी 2 से नहीं होगा, 3 से किया 5 से 5 से होगा 5, देखो 3 दो बार है, लेकिन 2 एक बार है, 5 एक बार है, एक एक बार होगा तो जोड़ी कैसे बनेगा? तो सिंपल सिंपल, ये ऐसे नहीं होना चाहिए। जब प्राइम फैक्टर कोई भी नंबर का प्राइम फैक्टर का पेयर में होना चाहिए, ठीक है। टू टू, तो अगर पेयर में नहीं होगा तो ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, ये नंबर कोई परफेक्ट नहीं है। अभी एक हमने चेक किया, दूसरा भी नंबर आप चेक कर सकते हैं, अगर सभी फैक्टर्स डबल डबल आता है तो परफेक्ट स्क्वायर है, तो डबल डबल नहीं आया, एक एक नंबर आया तो ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं। ओके, नाउ हियर अनदर वन, 2352 इज अ परफेक्ट स्क्वायर इन नॉट कंफाइंड द स्मॉलेस्ट क्वांटिटी, ये भी पूछ रहे हैं 2352 पूछ रहे, ये परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं, और नहीं होगा तो कौन सा नंबर से मल्टीप्लाई करेगा, करना पड़ेगा। देख इसे देखो, 2 से किया 2 1 2, अगेन 2 1 2, 1 कैरी, 2 7 40, 1 कैरी, 2 6 12, देन 2 5 10, 2 8 16, 3 अकेला 1 रह गया है तो परफेक्ट स्क्वायर होने के लिए पेयर तो कंपलसरी है, सो 1 3 इज देयर, सो यू नीड टू मल्टीप्लाई विद अनदर 3, और एक 3 से मल्टीप्लाई करो तो इसको जोड़ी बन जाए, ठीक है। सो यू नीड टू, सो 2352 इज मल्टीप्लाई विद 3, देन यू कैन मेक इट अ परफेक्ट, इफ यू आर वांटिंग कैन यू कैन मल्टीप्लाई 2352 विद 3, देन यू कैन मेक इट दिस 2352 अ परफेक्ट स्क्वायर, समझ में आया? ओके, लिसन अगेन, मेक द प्राइम फैक्टर्स 2 2 2 2 3 7 7, तो इसमें ये दोनों पेयर है और ये भी दोनों पेयर है और ये 7 दो बार है, ठीक है, 7 भी दो बार है, और ओनली 3 ओनली 1 टाइम, सो वी नीड पेयर, सो एक और 3 का जरूरत है और एक 3 का जरूरत है, तो इससे मल्टीप्लाई करो तो ये परफेक्ट स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। सो दैट, सो 2 3, राइट डाउन हियर 3 ओनली वंस, 3 ओक्योर ओनली वंस, सो बट वी नीड अ पेयर, सो यू मल्टीप्लाई विद द 3 एंड यू कैन मेक दिस 2352 अ परफेक्ट स्क्वायर।
एंड हियर द सही वर्ड ये पूछ रहे 9408 इज अ परफेक्ट स्क्वायर और नॉट। अगर नहीं है तो कौन सा नंबर से डिवाइड करेगा, इधर क्या किया जाने मल्टीप्लाई किया। अब ये पूछ रहे कौन सा नंबर से डिवाइड करेगा तो ये परफेक्ट स्क्वायर होगा। इसने भी 9408 डिवाइड बाय 2470 को लास्ट में 4 आ गया, दूसरे डिवाइड कर सकते हैं, दूसरे डिवाइड किया तो 3 बाय 2, अगेन लास्ट में 2 आ गया दूसरे डिवाइड कर सकते हैं 1176, लास्ट में 6 आ गया दूसरे डिवाइड कर सकते हैं 508, लास्ट में 8 आ गया दूसरे डिवाइड किया 2094, लास्ट में 4 सेकंड डिवाइड बाय 2 सो 147 एंड 147 इज ओनली डिवाइड बाय 3 दैट इज 49। नाउ हियर लुक एट हियर 2 into 2 pair 2 into 2 pair 7 into 7 pair and again here it is what is remaining बेचारा 1 3 रह गया है तो इधर डिवाइड करना है क्या और इस 3 को निकाल दीजिए तो अब इसको 1 3 से डिवाइड करो ये 3 अब ये आप 3 और 3 डिवाइड करेगा तो ये तो लोग कैंसिल हो जाएगा 1 हो जाएगा ठीक है तो ये बात क्या था पे तो ये डिवाइड 9408 by 3 the new number become a perfect square 9403 9408 divided by 3 ठीक है। ये दोनों सिमिलर है, अगर मल्टीप्लाई आपको पूछ ले कौन सा नंबर से मल्टीप्लाई करेगा तो परफेक्ट स्क्वायर होगा तो आप जो भी नंबर अकेला रह जाते हैं वही नंबर से मल्टीप्लाई कर दो। अगर आपको डिवाइड करना है तो सही मेथड है, एक नंबर रह जाता है वही नंबर से डिवाइड कर दो तो ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा ठीक है। ओके तो आई थिंक टुडे इज एनफ, आई होप आई विल वन मोर लेक्चर फॉर मोस्ट प्रोबेबली let's see the timing, if time permits we'll have one more lecture, otherwise we can learn how much these two lectures whatever the examples and problems we have learned in these two lectures please learn for the examination. So most probably we are approaching by 26 the examination is going going to start. And of course, I will give you the chapters, the syllabus, and the format of the question paper for a special video. You can expect that special video for examination, syllabus, and format sooner or later. Till then, take care. Bye bye.